क्या आपको पता है अगर आप अपनी टीवी रिमोट की बैटरीज को फ्रिज में रख देते हैं तो क्या होगा? अगर आप अपनी बैटरीज को फ्रिज में रख देते हैं और उसे जमा देते हैं तो आप उस बैटरी को कई सालों के बाद भी इस्तेमाल कर सकते हैं। ऐसा क्यों होता है? ऐसा इसलिए होता है क्योंकि उसे जमा देने से उसके अंदर के केमिकल रिएक्शंस नहीं होते, जिस वजह से आपकी बैटरी लंबे समय तक बची रहती है। लेकिन आप उसे फ्रिज में रखकर इस्तेमाल नहीं कर सकते। निकालने के बाद ही आप उसे इस्तेमाल कर सकते हैं। ऐसे ही अमेजिंग रैंडम फैक्ट्स के लिए हमारे चैनल को अभी सब्सक्राइब कर लीजिए। वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर एंड कमेंट ज़रूर करिए।